वर्तमान में गूगल मैप नेविगेशन में न्यूयॉर्क की महिला कैरन जेफरसन की आवाज आती है, जिसे आप सुन सकते हैं। राम भगवान विष्णु के अवतार हैं और इन्हें श्री राम और श्री रामचंद्र के नामों से भी जाना जाता है। लेकिन एक रिपोर्ट के मुताबिक ये दावा किया जा रहा है कि गूगल अपने गूगल मैप के लिए अमिताभ बच्चन की आवाज ले सकते हैं। ये अमेजिंग फैक्ट कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें। ऐसी और अमेजिंग वीडियो के लिए यूट्यूब पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।